बीकानेर के जासूसा गेट क्षेत्र में आज खांसी जुकाम से पीड़ित एक संदिग्ध महिला दिखाई दी, जिसके बाद स्थानीय लोगों में खौफ पैदा हो गया। वहीं लोगों ने नया शहर थाना व सीएमएचओ विभाग को दी सूचना। पूरे देश में कोरोना वायरस को लेकर त्राही त्राही मची हुई है। कोरोना अलर्ट के चलते लोगों में खौफ है। वहीं बीकानेर के जासूसा गेट के बाहर आज एक महिला दिखाई दी जो खांसी और जुकाम से पीड़ित थी, जिससे स्थानीय लोग घबरा गए। वहीं उन्होंने नया शहर पुलिस व सीएमएचओ डॉक्टर BL मीणा को सूचना दी, लेकिन अभी तक कोई मौके पर अधिकारी नहीं पहुंचे हैं। मौके पर उपस्थित लोगों ने बताया कि महिला जासूसा गेट के रजनी हॉस्पिटल के पास बैठी है। वहीं वह अपने आप को चंडीगढ़ की रहने वाली बता रही है।